तो चलिए गाइस हम इसे क्रंच करते हैं क्योंकि बातें बहुत ज़्यादा हो गई है। तो स्टार्ट करता हूँ मैं इससे, मोंटेक्स ब्रांड से। और कमेंट करके मुझको ज़रूर बताना कि आज का क्रंच आपको कैसी लगा, क्योंकि अभी इतना ही ब्रांड है और इसके आगे मैं डायरेक्ट पार्सल ऑर्डर करूँगा और फिर पार्सल में जो डॉक्यूमेंट है, जो भी कुछ है, मैं आपके साथ सब शेयर करूँगा ब्लॉग बना के। और इतने में वीडियो क्यों लेट आ रही है और क्या प्रॉब्लम यूट्यूब पे आ रही है, मैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में बता दूँगा। चलिए हम इसे क्रंच करते हैं। गाइस इसके पहले की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि शुभम ब्रांड ज़्यादा टेस्टी होती है, पर जितने मैंने बहुत सारे मोंटेक्स के ऊपर वीडियो बनाया तो मुझे सबसे ज़्यादा टेस्टी यही लग रही है अभी। यम्मी टेस्ट आ रहा। और बारिश की वजह से कुछ कुछ इतने नमी आ चुकी है कि उसका क्रंच नहीं आ रहा, जैसे कि ये दोनों। पर टेस्ट एकदम औसम आ रहा है। निगलने की इच्छा होती है पर हार्मफुल इसलिए मैं निकलता नहीं इसे। बहुत ही स्वादिष्ट लग रही है गाइस। और बारिश की आवाज़ सुन के ऐसी इच्छा हो रही कि निगल रही इससे। तो हमारी मोंटेक्स ब्रांड अभी फिनिश। पूरी मेरे दांतों को पूरी चिपक गई है। अभी हम क्रंच करेंगे शुभम ब्रांड। ये बहुत बारीक होती है तो इसका क्रंच बहुत अच्छा होता है और मुझे इसका स्वाद अभी उतना पसंद नहीं आता जितना मोंटेक्स का पसंद आता है। पर ये क्रंची होती है। ऐसी इच्छा हो रही कि मोंटेक्स का और एक डब्बा रहता तो इसे क्रंच किया रहता। ज़्यादा क्वांटिटी में लेता हूँ उनकी वीडियो बहुत लंबी बन जाएंगी।
फिनिश। तो चलिए गाइस, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी होंगी तो प्लीज़ एक लाइक कर देना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सपोर्ट कर देना। तो चलिए गाइस, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।